बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड वेलकम बैक टू अवर चैनल इब्राहिम्स लंच बॉक्स में खुश आमदीद कहते हैं आपको। उम्मीद करते हैं तमाम व्यूअर्स देखने वाले बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह ताला आपको इसी तरह ठीक ठाक रखे, हमें भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। आज हम अपने इस चैनल पे जो एक छोटी सी रेमेडी लेके आए, रेसिपी नहीं है, आज छोटी सी रेमेडी है बच्चों के हवाले से। ये रेमेडी क्योंकि सर्दी का मौसम है, सर्दी में चूँकि नज़ला ज़ुकाम आम बीमारी है, एक आम मसला है सबका। स्पेशली बच्चों के हवाले से अगर देखा जाए, बच्चों में ठंड लगने का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, सर्दी लग जाती है बच्चों को, छोटे बच्चों क्योंकि बाहर खेलते हैं, एहतियात नहीं करते, बच्चे हैं, बच्चे तो बच्चे होते हैं। तो जिन बच्चों को ठंड लग जाए, सर्दी लग जाए, कफ़ और फ्लू का मसला हो, तो उनके लिए बड़ी अच्छी इफेक्टिव रेमेडी लेके आई हूँ। दूध और देसी अंडे से ये बनेगी, यानी कि दूध और देसी अंडा इस्तेमाल होगा इसमें, और कुछ नहीं इसमें ऐड करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या क्या चाहिए इसके लिए आपके सामने स्क्रीन पर जो नज़र आ रहा है। दूध मैंने ले लिया, एक कप उबला हुआ गर्म दूध लेना है, ठीक है, और एक देसी अंडा लेना है। देसी अंडा ऑप्शनल, अगर देसी है तो अच्छी बात, अगर देसी अंडा नहीं है तो आप दूसरा अंडा भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने देसी अंडे को तोड़ना है, ठीक है, इसकी जर्दी अलग कर लेनी है और सफ़ेदी अलग कर लेनी है, ठीक है। अच्छा, देसी अंडे की थोड़ी सी जो इसकी स्किन है हार्ड होती है, दूसरे अंडे की फटाफट उठ जाती है। जर्दी अलग कर ली, ठीक है, सफ़ेदी इसकी अलग कर ली। अच्छा जी, एक चाय का चम्मच ले लीजिए, जितना आपका बच्चा मीठा पसंद करता है, फीका पिए ना फीका ले लेगी। बच्चे भी खाए फीका, ये दूध उनको नहीं अच्छा लगेगा, नहीं पसंद करेंगे। सो मैंने एक खाने का चम्मच भर के चीनी का ले लिया, उसको जर्दी में ऐड कर दिया। जो सफ़ेदी थी इसको हम साइड पे कर देंगे, ठीक है, इसको वैसे में यूज़ कर सकते हैं। अब इसको अच्छी तरह मिक्स करना है, इसको इतना हमें मिक्स करना है, बीट करना है कि ये बिल्कुल क्रीमी और फोमी आ जाए, ठीक है, फोमी बिल्कुल बन जाए। ये देखिए व्यूअर्स, ऐसा क्रीमी, ठीक है, क्रीमी और फोमी से इसकी लुक बन गई, देखिए, ठीक है। अच्छे से इसको बीट करना है, बिल्कुल इसकी जो जर्दी का कलर येलो, बिल्कुल लाइट येलो बन जाना है, ठीक है। अब इसको मैं क्या करूँगी, गरम गरम दूध के अंदर मैं इसको शामिल कर देना है। असल में इब्राहिम को थोड़ी सी सर्दी का मसला लगा है, तो सर्दी लग गई है। कल मैं बाज़ार चली गई थी तो अकेला यहाँ पर मस्तियाँ करता रहा, तो थोड़ी सी ठंड लग गई है। तो आज मैं इसको ये रेमेडीज़ की अप्लाई करूँगी। जब भी इब्राहिम को ये मसला होता है मैं ज़रूर ये बना के देती हूँ। अच्छा, इब्राहिम थोड़ा सा ना ये अंडा इतने शौक से नहीं खाता, उबला हुआ जो दूध में, बस एगी रोस्ट की फेवरेट है। तो मैं इसको कहती हूँ ये शेक है इब्राहिम, मैंगो शेक है। इसका कलर थोड़ा सा येलो ट्यून में चला जाता है दूध का, तो उसको मैं शेक कह के इसको पिलाती हूँ, अदरवाइज़ वो बिल्कुल ना पिए। अच्छा, जितना अच्छे से आप बीट करेंगे जर्दी को, उतना इसका स्मेल ख़त्म होगी। अगर आपने इसको अच्छे से बीट ना किया, इसकी स्मेल आनी है बच्चे को, ठीक है। अच्छे से बीट करना आपने, इसका कलर चेंज कर देना जर्दी का। इब्राहिम इसको शेक समझ के पीता है, मैं भी इसको शेक कहती हूँ, ताकि पी ले आराम से, तंग ना करे। बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत ही अच्छी रेमेडी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप खुदा ना खासा किसी बच्चे के साथ मसला ये, तो बहुत इफेक्टिव है। अच्छा, एक दिन में एक दफ़ा इसको यूज़ करना है, ज़्यादा नहीं यूज़ करना, ठीक है। चलें जी, ये हो गया हमारा दूध रेडी, ठीक है जी। आई होप आपको अच्छी लगी आपकी रेसिपी सॉरी ये रेमेडी कह सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हमारी, इसको लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आई मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।